हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जय राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए, DSSSB का एग्जाम नोटिस आया है। टायर 1 टायर 2 स्किल टेस्ट, आपका टाइपिंग टेस्ट और स्टेनो टेस्ट प्लस आपका ड्राइविंग टेस्ट को लेकर ये नोटिस है। यदि आपका भी एग्जाम है DSSSB का, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए देखते हैं नोटिस। तो देखिए, ये 8/12/2020 का ये नोटिस है। एक भाई ने नोटिस शेयर किया, भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए, DSSSB, द बोर्ड हैज रिसीव अप्रूवल लेफ्टिनेंट गवर्नर चेयरपर्सन DDMA फॉर कंडक्टिंग ऑनलाइन एग्जामिनेशन एंड स्किल टेस्ट फॉर वेरियस पोस्ट गाइडलाइन को कोविड-19 की। तो अप्रूवल मिल चुकी है ऑनलाइन एग्ज़ाम एंड स्किल टेस्ट कंडक्ट करने की वेरियस पोस्ट की। तो देखिए, पहले आपका टायर 2 ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर 9 पोस्ट थी आपकी, जिसका शेड्यूल भी जारी किया गया था। कोविड-19 के कारण एग्ज़ाम नहीं हो सके। 9 पोस्ट थी आपकी, 4250 कैंडिडेट्स थे। अब 9 पोस्ट और है, टोटल 18 पोस्ट हो चुकी है आपकी, जिनका टायर 1 है वो ऑलरेडी कंप्लीट है। उसके बाद देखिए, आपका टायर 1 द SDSSB हैज एडवर्टाइज एग्जामिनेशन फॉर टायर 1 116 पोस्ट कोर्स इन्वॉल्विंग आपका 5700 कैंडिडेट्स थे। स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट 9 पोस्ट कोड थी आपकी, 5774 कैंडिडेट्स थे। फर्स्ट देयर स्किल टेस्ट बाई परमानेंट इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस स्टडीज एंड डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेनिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन में भी कंडक्ट इमिडिएटली फॉर शेड्यूल्ड एग्जामिनेशन। आप अपनी तैयारी कर लिया, आपका कभी भी नोटिस आ सकता है। अब ड्राइविंग टेस्ट को लेकर देखिए, 6 पोस्ट कोड थी, 141 कैंडिडेट्स आर पेंडिंग थे फॉर होल्डिंग दीज टेस्ट। विद डिपार्टमेंट के साथ इनका होना था ड्राइविंग टेस्ट। तो देखिए, ड्राइविंग टेस्ट, स्किल टेस्ट, टायर 1 एंड टायर 2 कभी भी आपका नोटिस जारी किया जा सकता है। किस डेट को आपका एग्ज़ाम है, तो अपनी तैयारी आप स्टार्ट कर दीजिए। ये एक नोटिस है, एक भाई ने शेयर किया था, भाई का बहुत बहुत धन्यवाद इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए। तो अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, बहुत जल्द आपका एग्ज़ाम नोटिस है जो आ जाएगा। टायर 2 स्किल टेस्ट और आपका ड्राइविंग टेस्ट को लेकर यही एक अपडेट थी जो आपसे शेयर करनी थी। थैंक यू सो मच।